चित्तौड़गढ़ जिले में बुधवार शाम से हो रही बरसात ने शादी समारोह और दूसरे आयोजनों में बाधा उत्पन्न कर दी। बारिश से पारा गिर गया और ठंड बढ़ने से लोग ऊनी कपड़ों में दुबके नजर आए। बेमौसम बरसात का दौर जारी होने से जिले में कई जगह परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। चित्तौड़गढ़ जिला मुख्यालय पर जहां मतदान दल रवाना हुए वहां परेशानी हुई, तो वहीं चित्तौड़गढ़ के जिले के मंडफिया स्थित मेवाड़ के प्रसिद्ध तीर्थ स्थल सांवलिया धाम में भी बरसात ने खलल पैदा किया। विवाह समारोह आयोजित करने वालों को भारी मशक्कत का सामना करना पड़ा। बारिश से उपजी अव्यवस्थाओं के चलते परेशानी हुई। बहरहाल चित्तौड़गढ़ में बेमौसम बरसात से सभी व्यवस्थाएं ठप हो गईं। लोग ठंड से ठिठुर गए।